यह पक्षी केवल उड़ता ही नहीं है। डिपर इकलौता आपका ऐसा गाने वाला पक्षी सॉन्ग बर्ड है जो वास्तव में तैरता भी है। इसके पंखों पर प्राकृतिक तेल की एक परत होती है जो पानी को दूर रखती है, जिससे गोता लगाने के बाद भी यह सूखा रहता है। यह सिर्फ तैरता ही नहीं है बल्कि कीड़ों और मछलियों के शिकार के लिए नदी की तलहटी में पानी के भीतर चलता भी है। इसकी दूसरी पारदर्शी पलक इनबिल्ट गॉगल्स चश्मे की तरह काम करती है, जिससे यह पानी की सतह के नीचे देख पाता है। इसकी भारी और ठोस हड्डियां इसे पानी के भीतर डूबे रहने में मदद करती है। मानव तकनीक चाहे कितनी भी उन्नत क्यों न हो जाए, वो आज भी प्रकृति के डिजाइनों की भव्यता और जटिलता की बराबरी करने के लिए संघर्ष कर रही है।